इन मासूम से दिखने वाले जानवरों को घर में पालने की गलती बिल्कुल भी मत करना, वरना आपकी जान भी जा सकती है। तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो तो नंबर 5 मगरमच्छ। कई सारे लोग इसे फालतू बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर इसे गुस्सा आ जाए तो ये अपने मालिक को ही काट सकता है। नंबर 4 भेदिया। एक बार आप शेर और चीता को पालतू बना सकते हो, लेकिन भेदिया को फालतू बनाना इम्पॉसिबल है। नंबर 3 चिंपांजी। ये इतना शरारती और खतरनाक जानवर है, इसे अगर टाइम पर खाना न दिया जाए तो ये अपने मालिक का ही बुरा हाल कर सकता है। नंबर 2 सांप। इनके दिमाग में स्टोरेज नाम का कोई चीज नहीं होता, इसलिए आप इसे कितना भी खिलाओ पिलाओ फिर भी ये अपने मालिक को काटेगा। नंबर 1 उल्लू। उल्लू को सभी पक्षी नफरत करते हैं, इसीलिए इन्हें पालने की भूल ना करें, नहीं तो बाकी पक्षी आपके घर आना छोड़ देंगे। वैसे आपका फेवरेट जानवर कौन सा है, कमेंट में उसका नाम बता देना।